الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم قال الله تعالى في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے حضرات ذوق نال شوق نال محبت نال عقیدت نال الفت نال جتنی زہرا دے بابا نال محبت ہے اتنی اچھی آواز نال بابا جی کو دوش پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين نہایت ہی واجب الاحترام خطیب اہل سنت درویش اہل سنت مخلص فی اللہ حضرت علامہ مولانا صوفی مقصود احمد صاحب قادری کلندری زیدہ شرفہو واجب الاحترام دیگر علماء ذی شان نعت خوانان شیر لسان جملہ حاضرین و سامعین حضرات اج دی محفل باق بڑی محبت نال بڑی عقیدت نال بڑی الفت نال محترم مکرم محتشم محمد فاروق جٹ صاحب نے انہاں دے رفقا نے بڑے خلوص نال منعقد فرمائی ہے رات دے پچھلے پیر آپ حضرات دی محبت ویکھ کے آپ حضرات دا ذوق ویکھ کے اور اجے تک قائم دائم ہونا ویکھ کے میرے دل نوں بڑی تسلی ہو رہی ہے کہ سنی کل بھی جاگ رہا سی سنی اج بھی جاگ رہا ہے سبحان اللہ کہن نال کوئی کدے کوئی بندہ فوت نہیں ہویا انشاءاللہ اج بھی نہیں ہوندا تسی سبحان اللہ کہو جی آواز یہ تقریر ہمیشہ مجمع نے کرانی ہوندی کیوں جی اج علی صاحب تقریر ہمیشہ مجمع نے کرانی ہوندی ہے میں اپنا کوٹا پیچھے پورا کر کے آیا کوٹا سمجھ دیو ہاں جیڑی وہ میرا ایک چاہ ہے نا میری ڈیلی تقریر ہونی چاہیے میں ایک کر ہی بیٹھا ویسے بھی میں آخیا کرنا ہوئے میں کہتے ہو نہ بھی جاواں سال سے بونجا جو میں پڑھا ہی لینا اس واسطے تھوڑا جا جاگ کے کو لمبا چوڑا خطاب نہیں ہوئے گا ایوی دو ڈھائی گھنٹے بس سبحان اللہ کہو جی آواز نہ ماشاءاللہ میرے تو قبل خطیب اہل سنت نعت شیخ اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد عثمان رضوی صاحب خطیب اعظم کاموں کی بڑے دل نشین اور خوبصورت انداز نال
आप हजरात दे दिलां नूं गरमा रहे सन। शाला मेरे खतीब दी दुनिया जमा रवे, अल्लाह उन्हां दे इलम अंदर, उम्र अंदर, सेहत अंदर अल्लाह करीम बरकतां ही बरकतां अता फरमाए। चंद इक बातां मैं अपने मसलक और अपने अकीदे दियां आप हजरात दे सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह करीम दी पाक बारगाह च दुआ है, अल्लाह ताला हक कहना नसीब करे, हक सुनना नसीब करे और सुन सुना के जान बहन नूं ओहदे उपर अमल पैरा होण दी तौफीक नसीब फरमाए। मैं आप हजरात दे सामने मालिको खालके कायनात दी लाजवाल और लासानी किताब चों बड़ी ही मशहूर मारूफ आया करीमा तिलावत करने का शरफ हासिल किया है। अल्लाह करीम ने कुरान पाक अंदर कुछ इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, तकरीर शुरू हो गई, बड़ी तवज्जो नाल मेरी गुफ्तगू समाप्त फरमाया जी। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, अल्लाह आवाज दिती है ईमान वालियां नूं, अल्लाह पुकार रहा है ईमान वालियां नूं, अल्लाह खिताब करन लग्या है ईमान वालियां नूं। इत्थे लफ़ज़ आमनु और आमनु विच लफ़ज़ ने चार, अलफ तो मुराद अन्ना नूं मन्नण वाले, मीम तो मुराद मुस्तफा नूं मन्नण वाले, नून तो मुराद नबियां नूं मन्नण वाले, वाव तो मुराद अल्लाह दे वलियां नूं मन्नण वाले। लो भाई साडा मसला ते सिद्धा हो गया। अलफ तो मुराद अल्लाह नूं मन्नण वाले, मीम तो मुराद मुस्तफा नूं मन्नण वाले, नून तो मुराद नबियां नूं मन्नण वाले, वाव तो मुराद अल्लाह दे वलियां नूं मन्नण वाले। ओदी अजमत दा निशान है वे, ओदी किबरियाई है वे। मैं अपने रब की गल कर रहा, तुहाडे रब की गल कर रहा। ओदी अजमत दा निशान है वे, ओदी किबरियाई है वे, ओदी वडियाई है वे, ओदी बड़ाई है वे। अल्लाह जदों भी किसी चंगे काम का हुक्म देवे तो सिर्फ मोमिना नूं ही दिंदा है। अल्लाह जदों भी किसी चंगे काम का हुक्म देवे तो सिर्फ मोमिना नूं दिंदा है। मैं सूफियां दा पुत्तर हाँ, आलम तसब्बरात पुछिया मौला ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੌਮਨਾ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦਿੰਦਾ? ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬੇਈਮਾਨਾ, ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਬੇਈਮਾਨਾ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਵੇਖੋ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਵੇ। ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇਵੇ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨਾ, ਜਦੋਂ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਪੜਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਨਾ, अल्लाह उदों भी आवाज दी ईमान वालों, फरमाया ऐ ईमान वाले मेरे यार ते दरूद भी पढ़ो ते सलाम भी पढ़ो। ऐ बड़े बंदे सन पुछदे ने गजाले साहब, अजान तो पहले दरूद कित्थे लिखिया है? अजान तो बाद दरूद कित्थे लिखिया? मैं कहा चलिया तेनूं पढ़न दा हुक्म ही नहीं, तू पुछदा क्यों है कित्थे लिखिया है? मैं कहा तेनूं पढ़न दा हुक्म ही नहीं, तू पुछदा क्यों है कित्थे लिखिया है? अल्लाह ने आदर दिता ईमान वालों नूं, अल्लाह ने हुक्म दिता ईमान वालों नूं, ते ईमान वाले दी मर्ज़ी ले पावे अजान तो पहले पढ़ ले, पावे अजान तो बाद पढ़ ले, पावे लम्मे पै के पढ़ ले, पावे खलो के पढ़ ले। जदों हुक्म सानू है ते साडा जी करेगा, असीं अजान तो पहले पढ़ांगे, अजान तो बाद पढ़ांगे, और जुमे की नमाज तो बाद पढ़ांगे। जदों हुक्म सानू है, मैं किया जदों हुक्म सानू है ते साडा जदों जी करेगा उदों जरूर पढ़ांगे। पावे अजान तो पहले पढ़िए, पावे बदरों पढ़िए, जदों हुक्म जो सानू है ते साडा जदों जी करेगा उदों पढ़ांगे। इहनूं अकीदा कहिंदे ने, मैं गल करांगा तो सकदा किसे नूं मिर्च लग जाए, इहनूं अकीदा आंदे ने। सुभान अल्लाह, जरा उच्ची आवाज़ मार, इहनूं बंद ही कर छड़, एवें इहने रोला पाया वखरा ही अपने थां ते जागदे बैठो। गल्ल की आखदे आ,
अल्लाह ने आदर दिता ईमान वालिया नो ओदी अजमत दा निशान है। अल्लाह जो भी किसी चंगे काम का हुक्म देवे तो दिंदा ईमान वालिया नो। हुण तवज्जो करना, अल्लाह ने इस आयत विच भी दित्ती आवाज ईमान वालिया नो, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना जीना आमनो, अल्लाह आवाज दित्ती ईमान वालिया नो, फरमाया ए ईमान वालियो पता लगिया अल्लाह ईमान वालिया नो किसी चंगे काम का हुक्म देण लगिया, फरमाया ए ईमान वालियो दुनिया ते रहंदे तंगी आ जाए तकलीफ आ जाए मुसीबत आ जाए, ए ना आखिया जे हाय मैं लुटिया गया, ए ना आखिया जे हाय मैं मारिया गया। या अल्लाह करना की है, फरमाया इस्तईन बिसबर वसला, अल्लाह कहंदा सबर को लो ते नमाज को लो मदद मांग लिया जे, मैं पुत्र सूफिया दा आलम ते सबर आ चुकिया मौला, ए गल दी समझ नहीं आई तू अल्लाह हो के ते गैर अल्लाह दा रबिया दसना, क्योंकि सबर भी गैर अल्लाह ते नमाज भी गैर अल्लाह, सबर भी गैर अल्लाह ते नमाज भी गैर अल्लाह, सबर भी गैर अल्लाह ते नमाज भी गैर अल्लाह। एक मौलवी कह लगा गदाली साहब ए ते सियाज ना बनो, ए दी तशरीह गलत ना करो, मैं के तशरीह तू सही करा दे, आंदा एदा मतलब पता की है, अल्लाह दा सबर ते वसीले नाल मदद मंगनी है मेरे को, सबर ते वसीले नाल ते नमाज ते वसीले नाल। मैं क्या मौलवी जी तुहाडे बल्ले ते कख ना लिया ना ओके ने, मैं क्या सारी जिंदगी कहते रहे अल्लाह को लो डायरेक्ट मंगो, हुण कर दियो सबर भी विच पाओ नमाज भी विच पाओ। सारी जिंदगी कहते रहे अल्लाह को डायरेक्ट मंगो, हूं आते हैं सबर भी बच पाओ नमाज भी बच पाओ। खाली डर साहब अगला जुमले मोहब्बत वाले वास्ते मान भी कहता गदाली साहब ए तुम अजे भी तस्वीर गलत की है, अजे नहीं समान आम तेरा तवज्जो है भाई, मेरा गला बैठा तो चलाना तो दुनिया का, और यार गदाली के जुमले से गौर कर, मैंने आता गदाली साहब जो सा तस्वीर अजे भी सही नहीं की। अल्लाह आंदा मदद तलब करो मेरे को, क्योंकि सबर नाल ते नमाज नाल, क्योंकि सबर अल्लाह नु पसंद है नमाज अल्लाह नु पसंद है। जे हुण जुमला इत्थे ना वधिया तो मैनू खतीब कौन रखेगा, और जुमले ते तवज्जो कर, अल्लाह नु सबर पसंद है आंदा अल्लाह नु नमाज पसंद है। मैं क्या मौलवी जी हाथ जोड़ के कहना चाहना, अल्लाह नु सिर्फ सबर पसंद नहीं, अल्लाह नु सिर्फ नमाज पसंद नहीं, अल्लाह नु आमिना दा लाल भी पसंद है। अल्लाह नु सिर्फ सबर पसंद है, क्या नहीं बोला अल्लाह नु सिर्फ सबर पसंद है। मैं क्या अल्लाह नु नबी पसंद नहीं, अल्लाह नु अबू बकर सिद्दीक पसंद नहीं, अल्लाह नु फारूक आजम पसंद नहीं, अल्लाह नु उस्मान गनी पसंद नहीं, अल्लाह नु मौला अली पसंद नहीं। मैं क्या मौलवी जी जे गल करनी है पसंद नहीं, कि अल्लाह दा कुरान कहता मुस्तफा दे सहाबा सो कौन पता, और मुस्तफा दे सहाबा ए जिन्ना सवारियां तबा के गदाली दा जुमला सुना, फरमाया मुस्तफा दे सहाबा ए जिन्ना सवारियां तबा के, अल्लाह कहता उन्हां सवारियां दे कदमां थल्लो ए तेरी खाक पई उठती है। अल्लाह दा मैनू उस खाक दी कसम है, मैनू उस खाक दी कसम है। ए जुमला करन दी साहब की नजर करना चाहना, ओ यार जुमले कर दे खाक दे तल्ले के कदमां नाल, कदमां दे तल्ले के सवारी नाल, सवारी दे तल्ले के आसमान नाल। जट जोड़ के कहना चाहना, ओ जिस रब नू सवारी इतनी चंगी लगदी है उत्ते बैठा भी बकर कितना चंगा लगदा होएगा। जिहड़ा आंदा ना मैं तबर्रक नहीं खांदा, अल्लाह दा जान लगिया 10 किलो दी बोतल ते
माल भी अपना हो बगाना हो खराब नहीं होया जेड़ा इथों लिया खराब कहिंदा चुप कर कियामत तक वास्ते दसना जेड़ा नबी दे कदमां नाल लग जाए रब कहता मैं कभी पानी खराब नहीं होने दिता ते जेड़ा सिद्दीक फारूक हर वेले मुस्तफा दे कदमा च बैठे ने वो खराब हो सकते ने और जिदे उत्ते नबी दा जो खराब हो सकता है इस वास्ते तजदा लियां दा पानी यार नबी दे यार मुस्तफा
फारूक क्या अबू बकर उम्र फारूक उस्मान गनी मौला अली तीन कौन अबू बकर उमर उस्मान अली तो उधर भी हो गया ना सुमान लगा सबर पसंद अल्लाह नु नमाज पसंद मैं क्या अल्लाह नु सिर्फ सबर पसंद अल्लाह नु सिर्फ नमाज पसंद अल्लाह नु अबू बकर पसंद नहीं अल्लाह नु फारूक आदम पसंद नहीं अल्लाह नु उस्मान गनी पसंद नहीं अल्लाह नु मौला अली पसंद नहीं अल्लाह नु यारवी और अपीर पसंद नहीं अल्लाह नु अली पर सैयद पसंद नहीं अल्लाह नु दादा साहब पसंद नहीं अल्लाह नु ख्वाजा साहब पसंद नहीं आंदा गदाली कैसे पता लगेगा अल्लाह नु दादा साहब पसंद और मैं क्या तेरा मर जाए तीसरे दिन ना कोई नहीं लेता एक हजार साल हो गए एक मौलवी साहब कह रहे सन ये बरेलवी बने ने आज तो 100 साल पहले असी बहुत पुराने बरेलवी कदों बने 100 साल पहले ते असी कदों दे भला सानू आंदा 100 साल पहले दे तो कहंदा असी हजूर दे जमाने च मैं क्या अच्छा असी कदों तो आ कहंदा 100 साल पहले दे मैं तू कदों दा आंदा असी हजूर दे जमाने दे मैं क्या दाता साहब दा उर्स किन्नवा चल रहा कहंदा 976 ते मैं क्या हाथ जोड़ के पूछना चाहना तुसी ते मदार बनाउण दे काल नहीं मदार ते रब्बा बना गया सी सदके दाइए तुहाडे ओ सदके दाइए खुदा वास्ते सुभान अल्लाह कहो जी मजार बनाने के कायल नहीं थोड़े नजदीक जरा बंदा मजार बनाए काफर ते मुशरक ते बिदती मैं क्या मजार किने बनाए ने नाले आप बनाओगे जब खतमे साडे ते लांदे रहो बोले कुछ बनाओगे भी आप जब खतमे साडे ते लांदे रहो और पता लगिया जदों दा अली हजमेरी है सुन्नी हो जावे सारे सुन्नी आज भी है तू अपने आप दा पता कर तू केड़े पासे दा है और मिठा जा जुमला देख के सुभान अल्लाह सुनना चाहना हो जेड़ा बंदा दाता साहब बैठ के कुरान पढ़ता होवे ना सुभान अल्लाह जेड़ा बंदा दाता साहब बैठ के कुरान पढ़ता होवे ओरे दीन च फट जरूर दी हदीस आ जानी चाहिए सरकार ने फरमाया दो चीजें छड़ के जा रहे हैं एक कुरान एक मेरी अहले बैत हाय हाय ओ सदके जाइए तुम्हारी सुभान अल्लाह तो इनु कहंदे ने घर की मुर्गी और दाल बराबर ओ बोलो तो सही तरह सुभान अल्लाह मैं क्या कुरान पढ़ता हूँ दादा साहब के मदार से कुरान पढ़ता हूँ अली पर सईदा शरीफ वाले पीर के मदार से और कुरान पढ़ता हूँ गोलड़े के ताजदार की बारगाह से कुरान पढ़ता हूँ पीर सईद शाह सवार अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मदार से हाथ जोड़ के कहना चाहना हूँ आ वेख हाथ जोड़ के कहना चाहना और जब कुरान पढ़ता हूँ ना किसी मदार से सईद के मदार से बैठ कर समझ जाए कुरान भी तेरे नाल है तो अहले बैत भी तेरे को कुरान भी तेरे को अहले बैत भी सबर अल्लाह नु पसंद है नमाज अल्लाह नु पसंद है मैं क्या सी तन्नू कदों आखिया भी अल्लाह नु सिर्फ सबर पसंद है अल्लाह नु सिर्फ नमाज पसंद है अल्लाह नु अपना यार भी पसंद है सुभान अल्लाह ए इन वंदने अकीदा हैं गदाली साहब अमाल दा वसीला पेश कर लेना चाहिए पर नबी दा नहीं मैं क्या माल दा पेश कर लईदा कहंदा हां मैं क्या नमाज पढ़ी सी अज कहंदा हां मैं क्या तन्नू पक्का यकीन है कबूल है कहंदा नहीं तो मैं क्या जिदा पता नहीं कबूल है कि नहीं है वह वसीला जायज है तो जरा कमली वाला हर वेले ही कबूल है सदके जाइए बाबा जी आते सन सा मौलवी अकीदा नहीं सुना मैं क्या अज अकीदा ही सुना सुबह लगा वो एक बेली चल गया
ਖਾਜਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਤੌਂਸਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਹਨਫੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆ ਮੁਹੰਮਦੀ ਆਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਹਨਫੀ ਹੋ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦੀ ਹੋ आपने फरमाया यार असि हनफी भी हाँ मुहम्मदी भी हाँ नहीं कहता वेखण बंदा एक टाइम च एक ही हो सकता है या तुसी हनफी हो तो मुहम्मदी नहीं तो जो मुहम्मदी हो तो हनफी नहीं आपने उन्हें बथेरा कहा यार असि दो हनफी भी हाँ मुहम्मदी भी हाँ यह साडी फिका वो साडा नबी है वह ना ना मने आप समझ के भी यदा दिमाग पुठा है आपने फरमाया फिर एक गल का जवाब शादी का भी दे कहता हजूर की फरमाया तू अपने प्यो का है कि आदम अलैहि सलाम का है तू अपने प्यो का क्या आदम अलैहि सलाम का सोच सोच के आंदा मैं दोवां दा फरमाया तू दोवां दा हो सकना सानू मौत पैंदी है सुभान अल्लाह कहो जिंदाबाद और तू दोवां दा हो सकदा सानू मौत पैंदी है आंदा अल्लाह नू सबर पसंद अल्लाह नू नमाज पसंद मैं क्या अल्लाह नू आमीना दा लाल पसंद नहीं मैं क्या या अल्लाह ते सबर भी करा ते नमाज भी पढ़ा कुछ शायरी देगा अल्लाह दा इन अल्लाह हमा सबरी अगला जुमला मैं करने लगा फारूक साहब दे मामा जी दी नजर ओ गदानी दे जुमले ते गौर करना खुदा दी कसम अल्लाह दा मैं साबरा नाला माया सूफियां दे फिकर मैं क्या या अल्लाह पीछे सी दो चीजा दा हुक्म तू अगे सिर्फ साबरा नाले हुक्म तो अभी भी सबर भी करी तो नमाज भी पढ़ी जुमला तो इतने होना चाहिए अभी अल्लाह अल्लाह मैं साबरा ना भी हाँ तो मैं नमाजियां ना हाँ या अल्लाह इतने तू साबरा की गल की नमाजियां दिन आवाज चुप कर जो मैं आता मैं नमाजियां ना तो करबला के मैदान च लगे सन दो खेमे एक पास लगे यजीदियां का खेमा तो एक पास लगे हुसैनियां का खेमा उधर भी अजान हुई तो इधर भी अजान हुई जमात उधर भी हुई तो जमात इधर भी हुई अल्लाह आता जो मैं कहता मैं नमाजियां ना तो मैंने दोनों पास होना पैना सी अल्लाह कहता मैं साबरा की गल करके दस नमाज भी कबूल होगी जेड़े पासे हुसैन होगा इस वास्ते मेरे दादा जी रहमत अल्लाह का फरमाया करते सन नतीजा निकलिया अल्लाह ने दाने करबला के यजीदियां के पास नहीं सी अल्लाह हुसैनियां के पास सी इस वास्ते पीर नसीरे पीर नसीर गोलवीर जी कर दिए आप पुकार के आंदने अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है बंदा हद खड़ा करके पड़े एक लाली अथवरी मुस्तफा के मदीने गया है अज तो कमो दे दो साल पहले गौश पाक की बारगाह च पाई बंदा की आया है एक दो दिन मौला अली की बारगाह च रह के आया है एक दो दिन हुसैन की बारगाह च रह के आया है मैं दुआ देन लगिया मौला इन्हां विचों जिदा हद खड़ा हो जाए जिदी आवाज च होवे अल्लाह करे अज रात तक लगे ओदा भी मदीने दा टिकट निकल आए गदाली दी भी मदीने दी मोर लग जाए हद खड़ा करके कहना अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है भाई मूवी वाले जरा मूवी पिछा नु घुमा पता लगे हाथ खड़ा किता हाथ थले किता है अल्लाह दी सदी कश्मीर लज पा नबी दी आल दी गल कर लगे हां हुण एक एक जुमला तेरे सीने से बजना है एक एक जुमला तेरे सीने से बजना है अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है चाहना अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है और शाम का वेला है शाम का वेला है हजरत बिलाले हबशी ऐलान किया है कि कल सुबह दिन चढ़ेगा सुबह ईद का खुतबा आमीना दा लाल देवेगा सुबह ईद का खुतबा आमीना दा लाल देवेगा हुण कलेजे ते जुमला लिखना सज्जदा पाक दे दोनों शहजादे इमाम हसनैन करीमैन मेरा सूट फलाने दर्दी ने सीता है हजार दोनों शहदा से नशे नशे कर आए आके किया सज्जदा तजबा ताहिरा अब की अम्मा जान ए सुबह ईदा दियारा बच्चे नवे नवे कपड़े पान गए अम्मा जी सादे कपड़े कितने ने सज्जदा पाक दे नौकर बैठे गए अपने बच्चियां नु सामने रखे आ जे सज्जदा पाक जदों बच्चियां दी तरफ वेखी है फरमाया जाओ शहदा दियो वादा कर लिया सुबह दिन चढ़ेगा नवे कपड़े मिल जाएंगे सुबह दिन चढ़ेगा नवे कपड़े मिल जाएंगे हजरात शादी नमाज हो गई है बड़ा करते दिन लग दाली की गल सुनिया जे शादी नमाज हो गई है सज्जदा ज़हरा ने मुसल्ला बिछाया है सज्जदा ज़हरा ने मुसल्ला बिछाया है हक जोर के किया मौला मैं तेरे मुहम्मद की तीया तेनु वास्ता मुस्तफा दिया वाला दा तेनु वास्ता मुस्तफा दिया रुखसारा दा तेनु वास्ता
मुस्तफा दिया यारा दा अल्लाह मैं अपने पुत्रा नाल वादा कर बैठी हां सुबह से चलेगा नवे कपड़े मिल जाएंगे या अल्लाह मेरी लाज रह जाए अल्लाह मेरी लाज रह जाए हजरात रहो चश्मे बच वेखो जो सजदा गंदिया हो गया अल्लाह मेरी लाज रह जाए मैं तेरे नबी दी दीवा या अल्लाह मेरा वादा झूठा नहीं होना चाहिए हजरात सजदा मसले से सर रखिया है सारी रात रब की बारगाह च इबादत कर दिया रही है और सुभान अल्लाह उतनी वड्डी आखिया जे ये कितना वड्डा जुमला खोवे उधरों फजर दी अज़ान दा वेला होया है ये बारों दरवाजा खड़किया है सजदा पुछिया कौन किया अहले बैत दा दर्जी आया ना अहले बैत दा दर्जी आया शदादियां दे जोड़े लेके आया नबी दी आल दे कपड़े लेके आया सजदा पाक कपड़े फैले ने हजरात पर्दे दी ओर च कपड़े फैले ने हसनैन करीमैन हसनैन करीमैन अलामा मखसूस साहब हसनैन करीमैन ने कपड़े पाए ने हसनैन करीमैन कपड़े पाए ने हजरात ईद दी नमाज पढ़ने वास्ते जा रहे ने हुण अगला जुमला मुहब्बत वालियां वास्ते हकीकत वालियां वास्ते जदों शहजादियां ने ओह हुल्ले पहने ने ओह कपड़े पहने ने जिहड़ा कहिंदा सी मेरा मुल्क शाम चो कपड़ा आया है ओह दूजे नूं कहिंदा ए हसनैन दा सूट कित्थों हसनैन का सूट कितों आया है केड़े इलाके का कपड़ा है सादी जिंदगी लंघ गई है कपड़े पहन दिया कपड़े पहन दिया पर खुदिया कपड़ा कभी नहीं वेखिया खुदिया रंग कदे नहीं वेखिया खुदिया डिजाइन कदे नहीं वेखिया खुदी नफासत कदे नहीं वेखी पता नहीं इन्हां दा दर्जी कौन है कपड़े कलाण वाला कौन है शहजादियां नूं पुछदे ने हसनैन जरा दस्सिया जे ना कपड़े कितों आए ने हजरात सुभान अल्लाह किया जे लेके मैं समझांगा तुसी पुष्टी कंजूस बैठे जे शहजादियां नूं पुछिया जरा दस्सिया जे ना ए कपड़े कित्थों आए ने किया साजी मां जाने या नाना मुस्तफा चालिया जे कनेक बैठा हुंदा इत्थे ते बड़े रो पै अच्छा मैं फिर एक गल कह ही नहीं रही बाबा जी मैं ना अपने साथियों रस्ते गल पिया करना सा जो फाटक से फसिया खलोता सा मैं यार उस्मान साहब साढ़े मेहमान खतीब ने तो बाहरों तशरीफ लियाए होने
यानी काम की तो यार मैनू ये सुनते रहते तो मेरी सलाह है भी आप माफी मुफी मांग लागे तो है ना। फिर मैं ये भी डर पै गया मैं भावे मैनू वेख निकल ही ना जान बकाने तो हर जुम्मे सुन लगता नहीं तो कद ना कद पिंड बढ़िया रहा। पर खुदा की कसम तुसा दसिया गजाली असि तेरे आशक नहीं हाँ असि जिक्रे मुस्तफा दे आशक असि जिक्रे हुसैन दे आशक मेरे हस्त कुछ भाई गुस्से वेख अब्दुल रऊफ तेरी नात होगी क्यों मेरे वेखी जाना गोर गोर के सुन लग और फिदा शाह साहब अफदाबादी आंदे ने एक जगह कमाल भी आ गए तो मेरी भी तकलीफ सी आंदे मैं सुराई इनिया ला दी सवेरे मैंने मिले बाजार कहता वो साढ़े बच्चों का कातला और जो जागते बैठे सुबह लगा तो वेख लो मैं ना खुशी की पिछले भी मैंने बड़ा पसीना असं आ इतने भी गया तो कोई भी ना समझे रहे गाली वेला गाली कसम सवेरे भी एक दिन का जलसा है कल रात का भी जलसा है। अगली चार पता नहीं क्यों अक्टूबर की खाली रह गई है नहीं तो तोड़ लगातार अल्लाह के फजल करम नाल दो दो जलसे डेली ते ओ शकरगढ़ दे बार्डर ते कसूर शहर इधर सियालकोट फिर बार्डर ते फिर इधरले पासे ओ मैनू सदे अपना पीर साहब नहीं मफूजुल अक्षा साहब रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने साहबदादा साहब ने बारह दी मेन रात पीर महल भी जाना पर तुलंबे भी जाना इश्तिहार मैंने सारे नरत चढ़े मतलब समझो अरे वेला तो इन्ना टेल पे लादा थोड़े हस्ते कौन पे लादा मैं जाना खुदा राजी हो जाए मुस्तफा राजी हो जाए आले रसूल राजी हो जाए कि बंदा जिन्हें मेरे नाल के पढ़ना अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है वेख लो सजे खब्बे नहीं जिन्हें हाथ नहीं ना खड़ा करना जिन्हें नहीं टेल लाना खुली छुट्टी है बेशक हाथ थले कर ठहर हाथ बेशक थले कर ले ते जे समझदा भी नबी दी आल दा जिक्र कीते अल्लाह छाती दा जोर भी देगा और इस जिक्र दा सदका अल्लाह सुबह रिज़क च भी बरकत पा देगा ओनू दावत दियो पूरा टेल ला के पढ़े मैं हौली पढ़ना क्योंकि मैं अजे तकरीर अगे भी करनी है तो तुसा पूरा टेल लाना की कहना अल्लाह अठानवे वालों मेरे सीने ठंड पाई थी अल्लाह करे अल्लाह तेरे सीने ठंड पा दे रल के कह लो अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है अल्लाह अहले बैते पैगंबर के साथ है इस्लाम का बकार इसी कल के साथ है इस गल की फरमाइश जरूर आती है ओ मैं सदके जावां वादा खुर्शीद तेरे पीर दा करदा गया ओ मैं सदके जावां ए गल लिखण वाला कौन है एक जुमले ते सुभान अल्लाह किया दे ए गल लिखण वाला कौन है नबी दिया शानी है लाहौर शहर बच रहन वाला लाहौर शहर बच रहन वाला है नबी दे किनारे बहन वाला है नाम अली बिन उस्मान अली बिन उस्मान अली बिन उस्मान अल मारूफ दादा अली हजवेरी सारे बोलो जिन्हें पुत्र का नाम दादा साहब का नाम की है भला अली बिन उस्मान अली बिन उस्मान एक साड़ी पार्टी होर भी है हक बूते जाओ सै वो जाते हैं शबाज कलंदर लख बारी जाओ मैनू की तकलीफ है जाना चाहिए वलिया का आस्थान है मैं क्या सिर्फ शबाज कलंदर ही कबूल है या उन्हों का नाम भी कबूल है नाम की है हजरत उस्मान मरवंदी
मेरा सका भरा गया उसका गुदाली साहब माशाला बड़ा राशि उसे और अल्लाह के फजल करम जो आदान हुई मसीते 14 बंदे सन मैं आप गिरे तो है ना बंदा एडा सफर करके गया क्यों भाई इमदाद अल्लाह की कसम मैंने कहना गिण के 14 बंदे सन उसे मस्जिद उंज बंदा उसे लखा टुरै फिर पर नसीते आदान टम किन्ने सिर्फ 14 मैं क्या अल्लाह के फजलों करम ना क्यामत वाले दिन बाबे दियां जुतियां होनी तो उन्होंने सिर होने जेड़े मसीते नहीं गए जिन्ना उन्हों की गल नहीं मनी मैं क्या सिर्फ सिर्फ शबाज कलंदर क्यों नाम क्यों नहीं लेंदा उस्मान मरबंदी ये नाम पिया दसदा है उस सज्जद नूं भी उस्मान बड़ा प्यारा है अगले साल खतीब भावे जरा मर्जी बुलावे जरा मर्जी बुलावे पर महफल थोड़ी छोटी कर मामा जी नाराज हो भाई हां नहीं नहीं वो आंदे ना भी गुदाली साहब तुहाडे तो पिछले बार किन्ने सन तीन पिछली बार 3 बजे होई सी इस बार इंशाल्लाह की टाइम होया 1 बजे मुक्सी 2 घंटे पीछे इस बार तो 2 घंटे पीछे 11 बजे आ जानी ठीक है जागद बैठे लेकिन एक गल है भाई अल्लाह की कसम कभी टीसी वास्ते नहीं की टीसी तो करना जिदा साई पिछे तगड़ा ना हो हूं तो 5 हो गए ना 4 तो सर लाए ने एक मेरा देख ही है ना पिछे सुभान अल्लाह जागद बैठे हो सुभान अल्लाह बता लियो अकीदत वाले हो प्यार वाले हो खुदा की कसम जुमला सुनो बाबा जी टीसी ने मैं कर रहा लेकिन रात दे 12:30 बजे मकामी खतीब ते भी इन्ने बंदे बैठे होण ते पूरी दात देंदे होण पता लग्या कनेक्शन मुस्तफा नाल जुड़िया होया जिंदगी तुहाडी टीली सुभान अल्लाह मैनू नहीं लगता भी थोड़ा जिहा रले वाले भी बंदे बैठे जिहड़े अपने बच्चे सुभान अल्लाह आउ जी वास्ते आजो है ना आंदे आए अल्लाह दी कसम अरशद साहब मकसूद अरशद साहब इन्हों दी अखां च खुदा दी कसम आंसू आ गए इत्थे कुछ हो मेरे उस्ताद फरमाया करदे सन मैं कई जगह तकरीर करके बाहर निकला ना कई बंदे खुदा दी साहब बड़ा मजा आया अल्लाह दी कसम मैं कहना होना मेरे उस्ताद करदे सन मजा बंदे दे इत्थे हुंदा मजा बंदे दे अपने इत्थे हुंदा है जिनी ओदी लगन उत्थी होवेगी उन्नी छेती अखां चो नीर आ जाएंगे जे महफल च बैठे हिसाब लाई जाए भी मौलवी साहब कदों हटना है तो फिर नीर कितों आने सही मैं ख्याल लिखण वाले दादा साहब आंदे इस हदीस दा रावी कौन चार जुमले ते चारा ते सुभान अल्लाह चाहिए ताकि पता लगे ए सुन्नी ना राफजी हुंदा है ना खारजी हुंदा है आंदे इस हदीस दा रावी कौन जेड़ा गली चो लंघ जाए शैतान लंघ सकदा आंदे इस हदीस दा रावी कौन जिदे बारे नबी फरमाया है मेरे बाद कोई नबी हुंदा है उमर इब्ने खताब हुंदा है आंदे इस हदीस दा रावी कौन है जिदे बारे नबी फरमाया है ए जितनी आसमाना ते तारे ने इतनी नेकियां ते
چلے میرے عمر دیا نے اس حدیث کا راوی کون ہے اللہ دی عزت دی قسم ہے جنوں منگ کے نبی نے رب کو لیا ہے میں ہر جملے تے سبحان اللہ سننا چاہنا صدیق نبی دا مرید ہے فاروق بھی نبی دا مرید ہے علی پاک بھی نبی دے مرید نے عثمان بھی نبی دے مرید نے بلال بھی نبی دے مرید نے ایک فاروق آدم ہے جڑا نبی دا مرید بھی ہے نبی دی مراد بھی ہے نبی دا مرید نبی دی مراد آندے ایک دن میں رسول دے کر آیا ہوں جتھے سبحان اللہ کلی پا گئی میں نکل جانا جے آندے ایک دن میں رسول دے کر آیا آندے میں دیکھیا نبی دے گودے زمین تے سبحان اللہ لے لے اے بھی نے فاروق آدم لکھن والے نے تاتا صاحب آندے ایک دن میں رسول دے کر آیا نبی دے بیٹے زمین تے تلیاں زمین تے اللہ کی قسم کی آخیا سنی نہ رافضی سنی نہ خارجی فاروق آدم کہندے نبی دے بیٹے زمین تے نبی دیا تلیاں زمین تے کہندے میں ویکھیا گوڈے بھی زمین تے نبی دیاں تلیاں بھی زمین تے پشت تے حسین بیٹھا ہے علامہ مقصود صاحب غصہ نہ کرنا مثال دینا جانا جنوں تسی چنگے نہ لگدے ہوو تہاڈی شان نہیں سناندا جنوں میں چنگا نہ لگدا ہوواں او میری شان نہیں سناندا پتہ لگیا فاروق نوں نبی وی چنگے لگدے سن اُتے بیٹھا حسین وی چنگا دشمن ساڈا ہوے تے سانو خوش ہو کے نہ ملے نہ ساڈی شان سنائے جے کوئی کہہ دے نا علامہ مقصود صاحب تے اللہ دا بڑا کرم ہے ساڈے کول ہی ہوندے نے سبحان اللہ جے کو کہہ دے غزالی صاحب نے ماشاءاللہ اچھا مقرر ہی گئے ساڑ بھی تے کٹنا ہوندا نا کسے پاسے سبحان اللہ یاد ایک وری پتہ نہیں کیڑی گل ہوئی کڑے مولوی صاحب کہن لگے اینو اپنے دادے دی شیٹ لب گئی میں اللہ کے قسم جمعہ چ پتا کیا کہ میں یا اللہ تیرا شکر ہے مینو اپنے دادے دی شیٹ لبھی ہے تیرا تے تیرے رسول دا ذکر کرن واسطے شکر ہے میرا دادا کسے سن میں تے بار ٹکٹا نہیں سی بیچدا سبحان اللہ کیا جی حضرت نصیب دی گل ہے نا دادا بھی میرا چنگے کام تے لگا سی میں بھی چنگے کام تے لگا سبحان اللہ او ایک مولوی صاحب کہن لگے تہاڈوں اکثر عادت ہوندی لا ماشاءاللہ مولا کی دور مسجد تک مولوی دی دور خدا دی قسم ہے جس نبی دا کلمہ پڑھیا جے نا او وی نبی مسجد تک ہی جاندا سبحان اللہ سبحان اللہ دے کہو سبحان اللہ کیڑا نا مولا کی ہاں مولا کی دور مسجد تک یہ جملہ علماء کی توہین میں ہو تو کچھ دیا اچھا میں سمجھا شاید میرا اگلا جملہ نہیں اگلا جملہ میں پتہ نہ لگ گیا بھی سرکار بھی مسجد تے جاندے سن اچھا میں پتہ لگ گیا کہ ماں باڑے جاندے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ بالکل حق فرمایا سچ فرمایا سونا فرمایا علماء دی تو ہندی نیت نال کہیے نا ملا کی دور مسجد تک فل فور کافر ہو جاتا ہے کیونکہ سرکار نے فرمایا جس نے عالم دین کی توہین کی اس نے مجھ مصطفیٰ کی توہین کی اے تسا سچ فرمایا اللہ تعالیٰ تم برکت دے ہاں ایک بار لنگ گیا سناوا گا اج تے میں اگے آکھا چھوڑی مختصر تقریر ہونی ٹائی کہتے سبحان اللہ اللہ رسول لاؤن والے جی ماشاء اللہ پچھے سائیاں دا کرم علی پور دے سید نے کرم فرمایا پچھے چار ہو رل گئے سبحان اللہ کہو جاگ دے بیٹھے ہو
आंदे मैं वेखिया पुश्त ते हुसैन बैठा है। सुभान अल्लाह। अगला जुमला भी किताब दा मेरे ते फतवा ना ला दे आजे। फतवा ना ला दे आजे। आंदे मैं वेखिया लाजपाल मन चार ने रस्सी दुबाया दूजा हुसैन दे हाथ च फड़ाया है। लाजपाल रस्सी दसीरा मुंह पाया है दूजा हुसैन दे हाथ च फड़ाया है। आंदे मैं वेखिया जितर हुसैन इशारा कर दे नबी तरी कम जाते ने ये इशारा सच्चे नबी सच्चे जे इशारा खपे नबी खपे लगता पाई लंगर वेखाए ने ते तैयार पियाए बस गल मुक्कण दे नेड़े नेड़े आ गईए। होरे पंद्रह मिनटा च मुके होरे अद्धे घंटे च मुके होरे एक घंटे च मुके ए गल ते लाओ कवारिया दीए ओ प्यार वालिया दीए इश्क वालिया दीए मोहब्बत वाले माशा अल्लाह मैं भूल के ना वेखो सुभान अल्लाह वेखो सदके आंदे जी तरी सारा हुसैन नबी ओ तरी कम जांदे नबी ओ तरी कम जांदे माया पुत्र सूफिया दा आलम तसव्वुरा च पुछिया सोनिया अच हुसैन दी क्यों मन रे जे किया चुप कर जा हुसैन की मनीये कल हुसैन मेरी मन के मेजे भी अम्मी ते कुरान सुनाना अज मैं हुसैन की मनीये कल मेरी मन के हुसैन ओए करबला जाना है। अगला जुमला मैं मुहब्बत वालियां नूं देना चाहना है। मैं एक मौलवी साहब दा खिताब सुनिया आंदे हुसैन अकबर ना बचा सके हुसैन अस्कर ना बचा सके एक दाली दा जुमला कलेजे ते लिख के लै जाओ आंदा हुसैन अस्कर ना बचा सके हुसैन अकबर ना बचा सके हुसैन और ना बचा सके हुसैन मुहम्मद ना बचा सके ए भाई मदान जुमला बदला सीने से मैं किया कमली वालिया ए लोकी हुसैन पाक नूं ताना देंदे ने हुसैन अकबर ना बचा सके हुसैन अस्कर ना बचा सके फरमाया सुमार भी नूं कह दे ओ जुबान काबू च रखे अपनी जुबान नूं मूंह च रखे असी हुसैन नूं करबला अकबर बचाण वास्ते नहीं सी कलिया बल्कि तीन बचाण वास्ते कलिया। नारे तकबीर नारे खरोड़े खा के बड़े बड़े चाह पी लिया लंगर खा लिया बस आ कुछ लंगर उन्हें लै जाना। मौला अली पाक की बारगाह च एक बंदे ने एक सवाल किया हजूर मुस्तफा दे पुत्रां दी शान की है। अलामा मकसूद साहब सूफी मन ते दरवेश मन साजमी ने ये मेरी इस गल नूं ना गहराई नाल समझना। हजूर ने सवाल यह किया भी अली पाक मुस्तफा दे पुत्रां दी शान की है जुमला यह नहीं होना चाहिए जुमला तो यह होना चाहिए सी तुहाडे पुत्रां दी शान की है। जुमला यह नहीं सी होना चाहिए मुस्तफा दे पुत्रां दी शान की है जुमला यह होना चाहिए सी तुहाडे पुत्रां दी शान की है मसला पूछण वाले भी अखीर कर दिए तो मौला अली जवाब देने वाले भी अखीर कर दी मौला अली ने जवाब देने वाले भी अखीर कर दी पूछण वाले ने किया भी मुस्तफा दे पुत्रां दा की शान है पूछण वाले ने कयामत तक वास्ते लोगों को दस दिता ओए अली दे पुत्र मुस्तफा दे ही ने
बोलो तो सही अली दे पुत्रा नू मुस्तफा दे पुत्र ही समझिया जे ना ओ जुदा ना ए जुदा तवज्जो है ना जेड़ा इन्हां नू करे जुदा समझो ओ कल भी तबाह ते अज भी तबाह। अच्छा मौला अली चाहते तक है वाली हदीस सुना दे सरकार ने फरमाया कल क़यामत दा दिहाड़ा होगा जन्नती जन्नत च चले गए होने ने दोज़ख की दोज़ख च चले गए होने ने एक दिन जन्नत आवाज दे कि दोज़ख नू इत्थे मैं थोड़ी देर रुक के तुहाड़े कोलों सुभान अल्लाह सुनना चाहना ते अकीदा देना चाहना हदीस दा मैं जिम्मेदार सरकार फरमांदे दोज़ख देगी आवाज जन्नत नू हुण दोज़ख किते सत्तां ज़मीनां दे थल्ले जन्नत किते सत्तां आसमानां तो उत्ते एक तो जरा ना रही अभी तकलीफ ऐसे याद हो गई होती तू चुप कर इन्हों सुन लैन मैंने तो इन्हों पता भी है कि नहीं और तवजो है कि नहीं पर जागते बैठे हो कि नहीं ओए है ना तवजो सत्ता जमीन तो थले दो सत्ता आसमान तो उत्ते जन्नत सरकार फरमा दे दो दख आवाज देगी जन्नत होली जी पूछना चाहना सत्ता जमीन के थले दो दख बोले सत्ता आसमान तो उत्ते जन्नत सुन ले तू इत दरूद पढ़े तो नबी भी ना सुने तेरा इतने दरूद पड़े तो नबी ना सुने तोड़ देंगे लगे कि इतने रुक जाए कमेंट वास्ते और जरूर मत से आदम रहमत उल्ला लैन में किसी ने इंज करके वो डॉक्टर दे दस रुपये कोई गल नहीं जरा मंगेगा मैं दस कट दे दे दस के नहीं पर नहीं तो हराम हो जाने अपने तब जो है भाई तीला चुक के ना दूर हजूर मत से आदम ना तुम आते नबी नु इलमे गया सरकार इस तीले को जान देन अगे भी मत से आदम खान पर मैं दस भी है तीला हजूर को जान दिया कि नहीं सदके जाइए तुम इंज बैठे जो मैं देगा दम नहीं दिता हूं तब जो है भाई आपने फरमाया दस भी तीला हजूर जानता कहीं सोच सोच के कहता हाँ तीला तो जानता फरमाया तेन हजे भी अखल नहीं आई तीला जानता वे तबी ना जानते हो। अच्छा मौला जी चाहते हैं सुना देंगे फरमाया बार दे उ तवज्जो है जी कहते ने जन्नत वास दोज़ख वास दे की जन्नत में जन्नत फिरौन मेरे बच्च नमरूद मेरे बच्च शदाद मेरे बच्च हमान मेरे बच्च करून मेरे बच्च बड़े बड़े नामी ग्रामी बादशाह मेरे बच्च समझ तो गए हो गए पेट्रोल महंगा हो गया बड़े बड़े बादशाह मेरे बच्च हजूर फरमांदे मैं तशरीह की है मफहूम है हदीस सरकार फरमांदे ने जन्नत नू जदों दोज़ख आखेगी ना वड्डे वड्डे बादशाह फिरौन नमरूद हमान करून मेरे बच्च नामी ग्रामी बंदे सरकार फरमांदे जन्नत चुप कर देगी जवाब नहीं देगी अल्लाह जन्नत नू कहेगा चुप क्यों कर गई है अल्लाह जन्नत नू कहेगा जन्नत चुप क्यों कर गई है कहंदी क्यों नहीं हसन मेरे बच्च हुसैन मेरे बच्च क्यों नहीं हसन मेरे बच्च ते हुसैन मेरे बच्च मौला अली चांद दे हदीस सुना दे मौला अली चांद ते तीन चार सफियां दी कोई होर हदीस सुना दें मौला अली ने सिर्फ दो ही जुमले आके पर मैं इहदे तो वड्डी शान की दसा एक सिर दे बालों तो लैके सीने तक मुस्तफा की तस्वीर है दूजा सीने तो लैके पैरों तक मुस्तफा की तस्वीर है यह हदीस टुरदी टुरदी जदों आई ना आला हजरत तक बरेली दे गैरतमंद मुसलमान तक आला हजरत ने कलम चुकिया पहले दो शेर मैं पढ़ने ने तीसरा दा तो मैं तक तुहाडी जुबान चों निकल जाना क्योंकि शेर ही नहीं है आला हजरत फरमांदे ने ए कसीने तक मुसाफे इक वहां से कसीने तक मुशा से एक वहां से पांव तक उसने सब तन इनके जम में है नीमा नूर का औला का तेरी नस्ले मुमी तो इधर अद्धे मुमी तो इधर पहले इन्होंने वाले की आवाज सुना फिर इन्होंने वाले की
इधर वाला कन बंद कर गया था कि इधर वाले की आवाज सुना कि इधर वाले की उच्ची इधर वाले की कि इधर वाले की पैसे आए बच गए ने हम सारे हाथ खड़ा करके कह दियो आका तेरी नस्ल पाक में है बचा बचा लड़का और तो है ऐने लोर तेरा तो है ऐने लोर तेरा साफ घुमा घुमा के पढ़ो मैं तो पढ़ांगा तुम भी थोड़ा जा ज्यादा नहीं थोड़ा जा हल्का जहा टेर ला लो जिन्ना बहुत टेर लाओगे उन्नी बहुत भुख लगेगी जिनी बहुत भुख लगेगी उन्ना बहुत लंगर खाओगे जिन्ना बहुत लंगर खाओगे इनशाला उन्ना ही अज नूर तुहाडे सीने च पैना रल के कह लो की आखना नस्ल नहीं बंदे बड़े बैठे ने पर आवाज गूंज नहीं आई जब नूर मस्जिद गूंज दी है ना कि उंज गूंज तो मैंने सपा लगे रल के कह लो आका तेरी नस्ल पाक में है सारा शेर नहीं पढ़ना सिर्फ बच्चा बच्चा नूर का इतने तो टेले लाना है आका तेरी नस्ल पाक में है जो भी आता है लिए जाता है तोड़ा नूर का अल्लाह जी कसम आला हजरत ने कमाल कर दी आंदे जो भी आता है लिए जाता है तोड़ा नूर का अगला जुमला नूर की सरकार है क्या इस तोड़ा नूर का आंदे सरकार भी नूर ते जेड़ा हुजूर ने भर के दिता ना वो तोड़ा भी नूर ते अगे आंदे ने सरकार नूर ने ते हिसाब लाओ हां भी किड्डा क वड्डा तोड़ा होना है तेरा 40 किलो 50 किलो वाला तोड़ा नहीं नूर की सरकार है क्या इस मतोड़ा नूर का सुभान अल्लाह कैसे लगा नूर की सरकार है क्या इस मतोड़ा हो मुबारक तुझको सुनू रैन जोड़ा नूर हो मुबारक तुझ तेरी नात होगी तो उच्ची कह सुभान सुभान अल्लाह मोहब्बत ने बहुत दूर तक पहुंचा दिया तकरीर गई है मौके लेकिन तकरीर बगैर पैगाम तो अधूरी होती है बगैर पैगाम तो दूरी होती है
मरवा च किन्ने किन्ने हुसैन पाक का लंगर पकाया महरम शरीफ से केड़े केड़े बंदे लंगर पकाया। यह नहीं भी दस मरम पकाया हो या कम मरम तो लैके तीह मरम तक सारे पकाया लंगर जेड़े रह गए, क्योंकि साडा हुसैन सिर्फ दस देने वाला नहीं, साडा हुसैन सिर्फ दस देने वाला नहीं, साडा हुसैन सारे साल वाला हुसैन। गौर करना, गल मेरी सुननी है, अमल तुसा करना, आ कर यार स्टैंड जरा सीधा, मैं इन्होंने एक गल सुना ताकि आ जड़े बंदे साडे नूं आके आंदे ने गदाली साहब घर च बरकत नहीं पई, इंशाला वेखो पई हजूर नुस्खा भी और साडा काम भी। गल्लां मेरे दामन च ने दो, ते दोवें मैं सुनानियां, ते दोवें गल्लां ने एक अकीदे दी है, ये तो बगैर मेरी तकरीर कम अज कम शाने हुसैन मुकम्मल नहीं होगी। कोई भी तकरीर नैट तो मेरी कर लो, आखिर तक गल जरूर होगी। जिन्हों अल्लाह ने देख दी तौफीक दी सवेरे देख दवाए, माशाल्लाह सात दे गाज ने इमामे हुसैन पाक दे ना दी, मौला अली पाक दे ना दी, इमामे हसन पाक दे ना दी, मुस्तफा करीम दे ना दी, तवज्जो है ना। अल्लाह ने देख दी तौफीक दी है तो सवेरे देख पका, देख दी तौफीक नहीं आई सौखा काम कर देना, 500 रुपये की मिठाई लै लै, 500 रुपये की मिठाई लै लै, 500 की भी नहीं तौफीक, 200 रुपये दिया जलेबियां लै लै, जे 200 रुपया भी नहीं खर्च सकता, माड़े भी होंगे भाई जिन्हें 700 दिहाड़ी कमानी, 450 का घ्यो लै आया उन्हें मर के की करना बेचारे, नहीं भाषण वाली गल मैं सही गल पै कर, 100 रुपये का बदाना लै लै। अच्छा जे ये भी नहीं ना हो सकता, तो जो कल रात घर वाली रोटी पकान लगे ना शाम की, तो उन्होंने कहीं हुसैन का लंगर समझ के पकाए, वो जी रोटी पके ना दिता, वह इमाम पाक का इमामी हसन पाक का लंगर समझ के पका, वो लंगर महल्ले च किसी माड़े बंदे नूं खवा दे, आप भी खा लोगे तो हर्ज नहीं, लभना की इमामी हसन पाक पे लंघते सन। जड़ा बंदा ये सुना तो ना बोले मैनू वो चंगा नहीं लगता, इमामे हसन पाक पे लंघते सन, पता इमामे हसन कौन है, मौला अली दी पग दा वारस, सैयदा सहरा दा पलेठी दा पुत्र, जन्नती नौजवानां दे सरदारां चो वड्डा, अजमत विच शान विच मकाम विच रिफत विच अरूज विच हुसैन तो भी बहुत ही शान वाला, इस्लाम दा पंजवा खलीफा, तवज्जो है, मुस्तफा दी तस्वीर हम शक्ले पैगंबर, इमामे हसन, इमामे हसन बाग पे लंघ दे सन, वेख्या एक बाग दे किनारे ना काले रंग दा आपसी बैठा है, ते रोटी पिया खांदा है, ते कोल बैठा कुत्ता, कोल बैठा कुत्ता, और रोटी दे करदा दो टुकड़े, एक खांदा आप दूजा पांदा कुत्ते नूं, इमामे हसन सामने पे लंघ दे सन, मालक पे लंघ दे सन, अदा पसंद आ गई, जरा मालक मनदा ओदा हक बणदा सुभान अल्लाह कहना, मालक पे लंघ दे सन, अदा पसंद आ गई, इमामे हसन कोल जाके पुछया होया बसी आ कुत्ते नूं रोटी क्यों पे खवाना, हाथ जोड़ के कहंदा सोना रोटी तो मैं कले ने भी थोड़ी जी, पर अल्लाह की एक बेजुबान मखलूक को आके बह गई, मैनू हया आया आप खावा तो इन्हू न खवा, आप खावा तो इन्हू न खवा, फरमाया गल उन्हें कहा हजूर ने फरमाया जावी ना, मैं हूं आया अगे गए जाके पूछे इस बाग का मालिक कौन है, हजूर मैं बाग भी बेच दे तो गुलाम भी बेच दे, मंग पैसे किन्ने मंगने, उन्हें कहा हजूर उन जी देने, फरमाया ना पैसे देख लेना, उन्होंने वो पैसे दिते चाबियां फड़िया बाग दियां, आके फरमाया फाड़ुआ बशी तुसी सुभान अल्लाह अगले साल कह सकते, फाड़ो चाबियां अज तो बाद बाग भी तेरा है, आजाद भी तू है, तीन जुमले कह के चौथे जुमले ते मैं नतीजे ते पहुंचन लगिया, फाड़ो चाबियां बाग भी तेरा है, आजाद भी तू है, फाड़ो चाबियां बाग भी तेरा है, आजाद भी तू है, फाड़ो चाबियां
बाग भी तेरा है, आजाद भी तू है। बाबा जी ये जेड़े मालक कुत्तियां नूं रोटी खवाण ते इन्ना कुछ देंदे ने, बंदियां नूं लंगर खवाण ते किन्ना कुछ देंगे। जेड़े कुत्तियां नूं रोटी खवाण ते बागां दे मालक बना दे, बंदियां नूं खवाण ते किन्ना कुछ देंदे होंगे। माल होवे हराम दा बंदा सदका दे सवाब लभदा। लो जी बाबा जी ने आख्या रियाज गिल साहब नहीं सवाब नहीं लभदा। लो तुसी बाज चल भी भाई तेरी वारी है। माल होवे हराम दा बंदा सदका दे सवाब लभेगा। सिर वे क्यों नहीं आया ही मारे, हालांकि अल्लाह ने जुबान बोलने वास्ते दी है सिर मारने। पर तुहानू समझ आ गई है ना, कहिंदा भाई हुण भाई इमदाद दी वारी, कैमरे दे अगे आ जाए ताकि लोग पछाण लैण मूवी किन्ने बनाई है। थोड़ा जिहा अगे आ जाओ ना ताकि मसला समझ के आसानी हो। अच्छा जिन्हें माल घलिया हो बंदा भी ठीक ना हो, जिहड़ा माल घलिया हो भी ठीक, बंदा अगे उहदे चों किसे गरीब की खिदमत करे सवाब लभ सी, यानी घलण वाला बंदा भी ठीक नहीं तो माल भी ठीक नहीं सवाब लभेगा। लो जी तीन बंदे रल गए, लोग आते ने सुनी मुतफिक हो गए, बंदे मुतफिक हो गए। एक मसले पर माल हराम हो तो सदका नहीं, माल हराम हो तो सकात नहीं। माल हराम हो चंगा ना हो, घलण वाला भी बंदा ठीक ना हो, जिनी मर्जी लोगों को खैरात करो सवाब लभना नहीं। हुण यह गल दाता साहब ने लिखी, कहिंदे इमाम हुसैन पाक दा बुआ सी बाहर सुती दस्तक, इमाम पाक बाहर आए देखिया बुए ते बंदा खलोया, मैं किधर आया, हजूर हालात बड़े माड़े, मैं क्या सारे खाली मोड़ देंदे ने, सैयद किसे नूं खाली नहीं मोड़दे, कुछ लभ सकदा। इमाम पाक ने मुस्कुरा के फरमाया थोड़ी देर खलो जा, साडा माल बस पहुंचने वाला है। मैं 14 सदियां पहले की गल करना, अज तो 20 साल पहले भी किसी को नहीं सी पता लगता भी कौन आ रहा है कौन जा रहा, खत लिखना पैंता सी पहुंच गया ना पहुंचया ना पहुंचया। ये उदों की गल है जो मोबाइल नहीं निकलिया, इमाम पाक फरमाते ने ठहर दे साडा माल अजे रस्ते च है, तो जिन्हें घलिया उन्हें कोई पहले खत भी नहीं लिखिया मैं घलन लग्या। इमाम पाक फरमाते थोड़ी देर खलो जा बस साडा माल पहुंचने वाला है। मैं हौली जी पूछना चाहना जो हुसैन की नज़र इतनी है तो मुस्तफा की कितनी होनी। थोड़ी देर गुजरी एक बंदा आया, उन्हें 5 थैलियां दिनारा दियां पेश कीतियां, दाता साहब ने लिखा 5 थैलियां पेश कीतियां इमाम हुसैन पाक नूं। हजूर जिन्हें घलिया ना वो कहिंदे ने इस बारी थोड़ा घलाया, थोड़े दिन तक होर घलावांगा, तुहाडी शजाने शान फिलहाल इहदे नाल गुजारा फरमाओ। इमाम पाक ने 5 थैलियां फड़ियां, फरमाया पल तू तो निकल, तो 5 थैलियां क्या तू तो फड़ ना मकदम क्या तू तो निकल। वह कहिंदा हजूर ये तो दसो ये 5 थैलियां कलाइया किन्ने है, भी दिनार ने दिरम हुंदा चांदी का दिनार हुंदा सी सोने का ये किन्ने कलाइया है। फरमाया हजरत अमीरे मुआविया ने कलाइया। दाता साहब ने हुण जिहड़ा नतीजा कढ़िया ना वह तो गौर करना, कहिंदे पता चलिया घलण वाला भी पाक सी, माल भी पाक सी, देन वाला भी अगे पाक। पता लगिया जिन्हों हुसैन पाक मने जिन्हों हसन पाक मने कोई ना भी मने तो उन्होंने की फर्क पै चले, उन्होंने शान च कोई फर्क पै सकता। सुन्नी खुश नसीब है मुस्तफा की हर निस्बत हया करता। माशाला जिनी देर तक मैंने सुने और तकरीबन मेरा ख्याल है 1 घंटा तो 10-15 मिनट फिर इतने लग गए, हालांकि मैं पक्का इरादा किया तकरीर करनी 45 मिनट, टाइम कि ना हो गया घंटा किन्नी देर होगी। हूँ ना थान रेंगे ने दो, एक अपना आप इधर हो दूसरा डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब न मैं दसिया मैं क्या भावें हो मरम भावे हो मिला तुस आए पगड़ तो शेर आने ने 4-5 इन्होंने आंदा नहीं, जेड़ा भी आके सैयदां दे दर ते बह गया, जेड़ा भी आके सैयदां दे दर ते बह गया। 4 से डॉक्टर साहब ने पढ़ने तो भाई अब्दुर रऊफ साहब क्योंकि घर वाले मेहमान ने जिन्ना मर्जी पढ़ने इन्होंने तो कोई पाबंदी नहीं।